नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का मौज़ू सुख़न भी ज़ैतून पे ही है, मगर मौज़ू पहले वाले मौज़ू से हट के है। आज का मौज़ू एलर्जिक रिनाइटिस, ये आपके नाक के अंदर जो है इन्फ्लेमेशन हो जाती है, इससे आपको बार बार छींकें आने लगती हैं, साइनोसाइटिस, और आपकी सारी इन हड्डियों के दरमियान खला मौजूद है। इन साइनसेस के अंदर इन्फ्लेमेशन आ जाती है और रेशा भी जमा होने लगता है, सांस लेना दोभर हो जाता है और बार बार इसके अटैक होते हैं कि ज़बरदस्त छींकें आने लगती हैं आपको और आँखों से पानी आने लगता है। बुरा हाल, ख़ास सुबह सर्दी में सुबह उठते ही बाहर पानी को हाथ लगा, बाहर निकले, थोड़ी सी ठंडी हवा लगी तो आपको छींकों की कसरत, मतलब लाइन लग जाती है, छींकों पे छींकें काफ़ी देर तक आती रहती हैं, बुरा हाल हो जाता है बंदे का। तो इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं, मगर मेन चीज़ तो चूँकि एलर्जी की बात होगी तो ये एलर्जी की ही इसकी मेन वजह होती है। एलर्जी कई चीज़ों से हो रही होती है उसको डस्ट से भी हो सकती है, स्मोक से भी हो सकती है, उसके बाद किसी स्मेल से भी हो सकती है, घर में पेट से भी हो सकती है, कारपेट से भी हो सकती है, डिफरेंट किस्म की स्मेल से भी हो सकती है, बाज़ खानों से भी होती है। मगर हमारे यहाँ इस्लामाबाद में एलर्जिक सेंटर्स बने हुए हैं, एलर्जिक मतलब एलर्जी के अस्थमा सेंटर्स जो बने हुए हैं, उसमें बहुत सारी वैक्सीन्स अवेलेबल हैं, 400 प्लस के करीब वैक्सीन्स अवेलेबल हैं। हम उसके लिए डिटेक्शन मेथड टेस्ट हैं, स्किन के ऊपर उसको हल्का सा इंसर्ट करके, एपिडर्मल मतलब उसको इंसर्ट करते हैं हम और देखते हैं कि रिएक्ट करता है, तो वो सारे टेस्ट नेगेटिव आ रहे होते हैं। कोई भी चीज़ से, ना डस्ट से एलर्जी हो रही होती है, ना फर से हो रही थी, ना स्मोक से, ना किसी मेडिसिन से, ना ही किसी ऐसी चीज़ से, ना ही सीजनल एलर्जी उसे होती है, मगर उसको एस्थमेटिक टाइप के और एलर्जिक रिनाइटिस के सारे सिम्टम्स उसके अंदर आ रहे होते हैं। तो उस पर क्या है, साइकोसोमैटिक स्ट्रेस, कि इसके अंदर बस इसकी तबीयत इंतहाई हसास है, किसी चीज़ के बारे में सोचा, कोई ऐसा माहौल इसके दिमाग में ऐसी कोई बात आई तो इसको वो अटैक्स होना शुरू हो जाते हैं। उसमें भी मेन चीज़ जो होती है वो इंसान की अपनी कुव्वत मुदाफ़ियत, जैसे आप मॉडर्न साइंटिफिक सिस्टम में इम्यूनिटी कहते हैं, तो वो उसकी इम्यूनिटी वीक होती है। बाज़ लोगों में जेनेटिकली ये चीज़ें भी होती हैं, मगर उसका भी ताल्लुक मोस्टली जो है वो इम्यून सिस्टम से ही होता है। तो इसके लिए भी ज़ैतून इंतहाई कारआमद और मुफीद चीज़ है। ज़ाहिर है अल्लाह कसमें उठा रहा है, बत्तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन। मैं इस कुरान पाक की इस सूरत की तफसील में नहीं जाना चाहता, चूँकि इस पर मैं फ़र्स्ट अपनी वीडियो रिकॉर्ड करवा चुका हूँ, वहाँ से सुनी जा सकती है पूरी डिटेल, तमाम बड़े बड़े मुफस्सिरीन के हवालाजात मैंने उसमें दिए हुए हैं, वहाँ से आप इसको सुन सकते हैं। वीडियो नंबर 1 जो ज़ैतून की मतलब टॉपिक्स हैं उसके अंदर। तो आज का जो मौजू है वो सिर्फ एलर्जिक रिनाइटिस, आपकी जब ये कॉम्प्लिकेशन इसकी बढ़ती है तो इससे सांस की तकलीफ़ भी होने लगती है। फर्स्ट में यही होता है कि आपका नाक बंद हो रहा था, कभी इधर वाला नाक बंद, कभी दोनों बंद हो जाते हैं, कभी एक खुलता है दूसरा बंद हो जाता है, कभी दोनों ही बंद रहते हैं। तो इसके लिए एक तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बड़ी मारूफ़ हदीस है, उससे इस्तिफ़ादा किया अहले इल्म लोगों ने, मुख्तलिफ़ रिसर्चेज़ होती रहीं। मैं अपनी क्लिनिकल एवेल्यूएशन जो रिसर्चेज़ हैं, मेरी अपनी जो एक्सपर्टीज़ हैं, उनको भी शेयर करूँगा साथ साथ। इसके लिए मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि वो लोग जिनको बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, छींकें हटती नहीं है, वो सुबह शाम कॉटन लेके या कॉटन बड्स बने हुए होते हैं, उन पे ऑलिव ऑयल को लगाएं और उस ऑलिव ऑयल को पहले राइट पे फिर लेफ़्ट पे, दोनों नथनों में अच्छी तरह से अंदर उसको तर कर दें, सुबह भी और शाम भी। तो कुछ ही दिनों के बाद उसके एलर्जी के अटैक्स जो हैं वो रुकने लगते हैं। ऐसे ही बाज़ जगह अंदर पूरी इन्फ्लेमेशन हो रही होती है, डॉक्टर्स उसको ऑपरेट रिकमेंड कर रहे होते हैं कि जी इसकी अंदर से बूंद बढ़ रही है, साथ मास ज़्यादा आ गया है या अंदर पॉलिप आ गई हुई है। तो उसके लिए मैं तकरीबन 12 टीस्पून जो है वो ऑलिव ऑयल, अच्छे वाला ऑलिव ऑयल, और 1 टीस्पून जो है वो कलौंजी, नाइगेला सटाइवा जिसे कहते हैं, नाइगेला सैटिवा जो है, उसका 1 चमचा उसमें डाल के उसको 3 to 5 मिनट हल्की आंच पे बॉईल करवाता होता हूँ। बॉईल करने के बाद आप उसको स्टेन कर लें, किसी मतलब क्रेप के कपड़े से लेके अच्छी तरह पूंछ छान के उसको ड्रॉपर में डाल लें। तो वो 2 ड्रॉप्स
सुबह और शाम राइट साइड पे भी और लेफ़्ट साइड पे भी आप लेट जाएं और कम से कम 5 से 10 मिनट तक लेटे रहें। उसको डालने के बाद नाक में 2-2 ड्रॉप सुबह भी डालें। और बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो रही, बहुत ज़्यादा जब इशू हो रहा होता है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन हो रही होती है, तो मैं 3 टाइम कहता होता हूँ, सुबह भी, दोपहर भी और शाम को भी। तो इसके ड्रॉप्स बना लें 1/10 या 1/12 की रेशो से। 1 चमची जो है वो कलौंजी की डालें। कलौंजी आप समझते हैं, अब अक्सर लोग प्याज का बीज उठा के ले आते हैं, प्याज का बीज चपटा सा होता है। कलौंजी जो है वो 4 कोने होते हैं, अगर गौर से करीब करके देखें तो पोलागोनल, और जिसको तोड़ें तो अंदर से वाइट सा कलर निकलेगा और तेज़ अरोमा होता है उसका। तो कलौंजी जो है बिल्कुल अलग चीज़ है, प्याज का बीज अलग चीज़ है। तो बहरहाल कलौंजी ही लें, जाके किसी अच्छी शॉप से ख़रीदें उसको, फ्रेश लें, पुरानी वाली ना लें। तो उसको जब आप ऑलिव ऑयल में बॉईल कर लेते हैं तो वो बेहतरीन किस्म का, मतलब आपका नाक के लिए ड्रॉप्स तैयार हो जाते हैं जो आपको एलर्जिक राइनाइटिस से बचाते हैं। इवन मैंने अपने प्रैक्टिस में वो पेशेंट भी, उन पे भी आजमाया इनको जिनके ऑपरेट्स 2-3 दफ़ा हो गया कि नाक की हड्डी बढ़ गई है, अक्सर अंदर एक्स्ट्रा मांस आ जाता है, नाक बंद होने लगता है, सांस नहीं आता। तो कलौंजी का ये बनाया हुआ मुरक्कब, इसके ड्रॉप्स जब डाले जाते हैं तो ये आपके उस एक्स्ट्रा ग्रोथ को भी रोक देते हैं, सोजश को भी उतार देते हैं, और छींकें भी बार बार आना जो है वो बंद हो जाती हैं। बेहतरीन किस्म का इलाज है, घर में इंसान कर सकता है और बेज़रर है। अगर कोई और साथ रेलेवेंट कोई चीज़ हो, मिसाल के तौर पर बाज़ लोग जो हैं उनको इशू होता है कुछ साथ और भी कोई प्रॉब्लम चल रहा होता है, कोई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, कोई जनरल ब्रेन वीकनेस के पेशेंट होते हैं, कोई स्टमक या बॉल गैसेस के पेशेंट जिसे आप तबखीर मैदा कहते हैं, उसके लिए ज़रूरी होता है कि आप अपने फिजिशियन से जो अच्छी कमांड रखता है हर्ब्स के ऊपर, आकर ने उसूल दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबीब हाज़िक से इलाज करवाया जाए। तो वो बाज़ दफ़ा हमें साथ सपोर्टिव मेडिसिन भी अटैच करनी पड़ती हैं। तो उसके लिए भी ये ज़रूरी है कि फिर आप अच्छे मुआलिज से रब्ता करना जब आपको समझ ना आ रही हो। इनिशियल चीज़ों के ऊपर आम कॉमन मरीज़ों में, एलर्जिक राइनाइटिस में, छींकों में, और ख़ास तौर पे नज़ला बार बार हो रहा हो, तो उसका बेहतरीन इलाज जो है वो जैतून में मौजूद है। जैतून को कलौंजी के साथ इस्तेमाल कीजिए, और ऐसे ही मैं उनको साथ असर के करीब जो है वो किस्त शीरी कहलाती है, कुट शीरी के नाम से बाज़ार से मिल जाती है, सासोरेरिया लैपा, उसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं ख़ास तौर पे अंदरूनी इन्फ्लेमेशन को रोकने के लिए। तो मैं बाज़ दफ़ा कलौंजी के साथ कुस्तशीरी का और चंद एक और हर्ब्स का भी बाज़ दफ़ा इस्तेमाल करवाता हूँ, मगर वो पेशेंट की कैफियत और नौइयत को देख कर, क्योंकि सेल्फ़ मेडिकेशन दुरुस्त नहीं है कि जब कुछ चीज़ें गड़बड़ कर रही हों या कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हो रही हों तो फिर तबीब की तरफ रुख करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनिशियल आपको छोटी ये चीज़ें स्टार्ट हुई हैं, आपको साथ ब्लड प्रेशर नहीं है, अदर आपको मतलब ब्रेन की अदर कोई और डिजीज़ नहीं है, तो आप सिंपल इस पे जाते हैं तो बहुत खातिर ख़ास से फ़ायदा हो जाता है आपको। और अगर कोई और मसला हो तो फिर ज़रूरी है, ये इस्लाम इसका भी हुक्म देता है कि ख़ुद से अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को डायग्नोज ना कर लें, उसके लिए प्रॉपर फिजिशियन के पास जाएं, वो रिकमेंड करें, टेस्ट करवाएं असल इशू क्या हो रहा है। इसीलिए तो ये मोटा उसूल है, आखिरी बात अर्ज़ कर रहा हूँ कि जब मुआलिज या आका की हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिब्ब नबवी का बेहतरीन निचोड़ मैं अपनी कई सारी वीडियो में बताता रहता हूँ। दोनों इमाम इब्न क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह दोनों ने इस हदीस को नकल किया है कि जब मुआलिज मरीज़ की मरज़ की नौइयत के मुताबिक दवा तजवीज़ करता है तो अल्लाह शिफा का फ़ैसला फरमा देते हैं। तो मुआलिज को चूँकि पूरी दस्तरस होती है, वो पहले इंसान की कैफियत को देखता है, उसकी बीमारी और उसके साथ रेलेवेंट बीमारियां जो होती हैं उनको देखता है, और फिर शॉर्ट तरीन ऐसा कंपाउंड तैयार करता है जिससे उसको अल्लाह पाक शिफा अता फ़रमा देते हैं। तो दुआ है अल्लाह हमें इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।